सिर्फ 1 सालों का ये आम का मंजर काफ़ी बेहतरीन तरीके से है। आप देख सकते हैं कि सिर्फ 1 साल में इतने सारे मंजर इस पेड़ ने दिए हैं। ये क्रॉस ब्रीड मैंने बनाया है। आप मेरे वेबसाइट से जा कर के इस पेड़ का ख़रीदारी कर सकते हैं और इसमें रोज़ाना पानी डालें और कीड़े से बचाएं, तो काफ़ी सुंदर और शानदार फल मिलेंगी। कम से कम 250-300 ग्राम का फल मिलेगा। 1000-2000 फल तो मिल ही जाएगा 1 साल में।